और अंकित भाई काय हो रही हो? अरे काई मत पूछ यार, घणी हारी खांसी चाली रही यार। चलो जदे इलाज करी ना आवा। चलो। जो बेंटो मुझ कहाँ चली गई अबे? अरे दादा मैं आई हूँ, तुम आई कहीं देखी रही हो? तुम आई काय कर रही हो? अरे खांसी चाली रही। चले नहीं? हाँ तो चले नहीं। माँ काय कर रही हो? अपने डॉक्टर साहब के वहाँ चल लो ना। कहाँ गया बे? तू नीचे बैठ, आ गया नीचे बैठ। हेलो, अरे तुम दो ही यहाँ हो यार। ओ आई रे जदे ले चलो उनके कहीं काम होगा ले चल तेरा काय हो गयो। अरे खांसी चल रही यार, एवरो ही नहीं रही है डॉक्टर को ले चलो। अरे वो खांसी है सॉरी, आई जाना कभी ऊपर चल जा नीचे चल जा। एक हंड मारो और फिर गया कोई। तुम्हें तेरी बहन को तेरी बहन को अरे की जिकी मेला उधर अब चला करे अपन तो। चलो ये क्या हो गया? ये क्या सुन रहा हूँ मैं? सारी बात